आज जो कल 2 दिन पहले जो मारा था पीस रूट हॉटपास, आज तर फाइनल कंप्लीट है। देखिए रूट दिखा दिया। ये मेरा दोस्त और मेरा का नाम है, ये मेरा दोस्त का नाम है, ये मेरा नाम है। आज कैपिंग भी मारा, देखिए ये कैपिंग है। ये मेरा दोस्त का तरफ कैपिंग है।